हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं दिव्या। आज मैं आपको बहुत अच्छा रेसिपी बताने जा रही हूँ, तीखे चटपटे समोसे। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि नया नई वीडियो ऐसी आपके पास में लेके आती रहूँ। चलो फिर हम रेडी करते हैं। समोसा बनाने के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। ये मैंने 4 आलू लिया है, जिसे मैंने बॉईल करके छील लिया है। साइज का छोटा मैंने प्याज लिया, जिसे मैंने कट कर लिया है। छोटा सा मैंने पीस अदरक का लिया था, जिसे मैंने कीस लिया है। 5 से 6 मैंने लहसुन की कलियां लिया है, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। 3 मैंने मिर्ची लिया था, जिसे मैंने कट कर लिया है। छोटे चम्मच से मैंने 1 चम्मच मिर्ची पाउडर लिया है। छोटे चम्मच से 1 चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है। छोटे चम्मच से मैंने हाफ चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। छोटे चम्मच से 1 चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है। नमक स्वाद अनुसार। 1 कटोरी मैंने मैदा लिया है, करीबन 250 ग्राम होगा। आधा चम्मच मैंने जीरा लिया है। आधा चम्मच मैंने सरसों लिया है। अजवाइन और मंगरेल हाफ चम्मच। मैंने एक बॉल लिया है। सबसे पहले हम मैदा को इसमें ऐड करेंगे। अजवाइन और मंगरेल को भी हमें इसी में ऐड करना है। नमक हमें स्वाद अनुसार डालना है, क्योंकि हम नमक आलू में भी डालेंगे, आलू के मसाले में भी डालेंगे, ज़्यादा ना हो जाए। हमने रिफाइंड तेल लिया है। आप चाहे तो घी या डालडा भी यूज़ कर सकते हैं। हम इसे अच्छे से मोमिया लेंगे, क्योंकि मोमियाने से बहुत ही अच्छा क्रिस्पी और टेस्टी स्वाद आता है। हमें इसे अच्छे से मिलाते रहना है जब तक से हमारा मैदा और ऑयल मिक्स ना हो जाए। हमारा मैदा और ऑयल बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही मिलाना है, हमें एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है, क्योंकि हमारा डोर गीला हो जाएगा, जिसमें हमको बेलने में प्रॉब्लम आएगा। जिस प्रकार मैं इसमें पानी थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ, उसी प्रकार आप भी थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिए, क्योंकि हमारा आटा इसमें टाइट रहेगा तो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी और टेस्टी टेस्ट आएगा। इसी प्रकार हम इसे अच्छे से 10 मिनट तक गूंद लेंगे। हमारा सॉफ्ट डोर बन के रेडी है। मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ, ताकि इससे और भी अच्छा सॉफ्ट रहेगा। हमारा मैदा सूखेगा नहीं। कम से कम हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। ये मैंने आलू लिया है, इसे हम बड़े बड़े पीसों में तोड़ेंगे। इसे मैश नहीं करना है, क्योंकि समोसों में बड़े बड़े ही पीस से अच्छे लगते हैं। क्योंकि होटल या ढाबा में हम जब भी समोसे खाते हैं तो उसमें बहुत बड़े बड़े आलू रहते हैं, इसीलिए मैंने भी इसमें बड़े बड़े ही आलू रखे हैं। आप भी बड़े बड़े ही आलू रखें, उसे मैश ना करें। मैंने सभी आलू तोड़ दिए हैं। अब मैं कढ़ाई चढ़ाऊँगी। हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। हम इसमें ऑयल डालेंगे। मैंने इसमें सरसों तेल लिया है। आप चाहे तो इसमें रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। अब हम इसमें सरसों ऐड करेंगे और हल्के हाथों से हम धीरे धीरे इसे फ्राई करेंगे, जब तक कि हमारा सरसों तड़क ना जाए। अब हमारा सरसों तड़क चुका है। अब हम इसमें अदरक ऐड करेंगे। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे, और प्याज को जब तक फ्राई करेंगे जब तक वो सॉफ्ट ना हो जाए। हमारा प्याज सॉफ्ट हो चुका है। मैं इसमें हरी मिर्च डालूंगी। हमें लहसुन को भी इसी में ही ऐड करना है, और अच्छे से हम इसे फ्राई होने देंगे जब तक से मिर्ची का कलर चेंज ना हो जाए। हमारी मिर्ची का कलर चेंज हो चुका है। हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च। ऐसा हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि हमारा मसाला पक ना जाए। हमारा मसाला पक चुका है। हम इसमें आलू ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, मसाला और आलू को। हमारा आलू और मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे, क्योंकि हमारा उबला हुआ आलू रहता है और उसमें पानी रहते हैं। हम इसे जितना ही फ्राई करेंगे उतना अच्छा सोना सोना हमारा आलू का स्वाद आता है। हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला डालने से बहुत ही अच्छा खुशबू, टेस्ट, बिल्कुल होटल वाला टेस्ट आता है। हम इसमें हरी धनिया ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। हमारा बस मसाला बनके तैयार हो चुका है। चलो अब हम अपना डोर चेक करते हैं। देखिए हमारा डोर सॉफ्ट हो चुका है। इसे हम थोड़ा और गूंद के और भी सॉफ्ट करेंगे। ये देखिए मैंने आटा लिया है, और हमें इसे रोटी से थोड़ी बड़ी लोई लेना है, क्योंकि हमारे समोसे ज़्यादा पतले भी नहीं बनने चाहिए। हमें मीडियम में बेलना है, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा। हमें इसे रोटी जैसा गोल नहीं बेलना है, हमें इसे अंडे आकार में बेलना है, और इसमें हम 2 समोसे बीच से कट करके निकालेंगे। इसमें से हम एक पीस उठाएंगे और इसे हल्का हल्का हम पानी लगाएंगे एक साइड से, और हल्के हमें मैदे भी लगाने हैं, जिससे हमारा बहुत ही अच्छा चिपकता है। तेल में डालेंगे तो ये खुलेगा भी नहीं। ऐसे हम दोनों को फोल्ड कर लेंगे इस प्रकार। ये देखिए
और इसे अच्छे से हमें फ्रेश कर लेना है। फ्रेश करने से ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। ये जो मैंने सर्कल बनाया है, हम इसमें आलू का मसाला डालेंगे और डाल के चारों तरफ हम फिर पानी लगा के और फिर थोड़ा मैदा लगा देंगे। मैदा लगा के इसे अच्छे से हम फ्रेश कर देंगे, जिससे हमारा समोसा का शेप भी बहुत ही सुंदर दिख रहा है। हमारा समोसा बन के रेडी है। इसी प्रकार हम सभी समोसों को बनाएंगे। देखिए हमारा समोसा बन के रेडी है। अब हम इसे तेल में फ्राई करेंगे। मैंने कढ़ाई में तेल डाल के गरम कर लिया था। अब हम इसमें चेक करेंगे हमारा तेल गरम हुआ है कि नहीं। हमें इसे ज़्यादा गरम नहीं करना है, एकदम हल्का गरम करना है। हमारा तेल हल्का गरम हो गया है। अब हम इसमें समोसा ऐड करेंगे और गैस को एकदम मीडियम लो में रखेंगे। ज़्यादा लो तेज नहीं रखना है, नहीं तो हमारा समोसा अच्छे से पकेगा नहीं, अंदर में कच्चा रहेगा, ऊपर से जल जाएगा। हमारा समोसा हल्के हल्के गर्म हो चुके हैं। हम अब इसे धीरे से पलट लेंगे। हमें धीरे धीरे समोसे को बार बार पलटते रहना है, ताकि हमारे समोसे हर तरफ अच्छे से सेका जाए। हमारे समोसे का कलर देखिए चेंज हो चुका है, रेड हो गया है। इसी प्रकार हमें सभी समोसों को फ्राई करना है।